الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک اور بلندتر صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. برادران گرامی، سورہ مبارکہ انفال کی یہ آیت گزشتہ کئی شبوں سے عنوان گفتگو ہے. آیت میں چار اجزاء ہیں، چار فقرے ہیں، اور چاروں اپنی اپنی جگہ پر قابل غور اور قابل بحث ہیں. خطاب مؤمنین سے ہے، یا ایہا الذین آمنوا، اے ایمان لانے والوں، ان تتقوا اللہ، اگر تم اللہ کا لحاظ کرو گے، یجعل لکم فرقانا، اللہ تمہارے لیے قوت امتیاز قرار دے گا، اللہ تمہیں قوت امتیاز عطا کرے گا جس سے تم حلال و حرام کے درمیان، حق و باطل کے درمیان، صدق و کذب کے درمیان، حقیقت و مجاز کے درمیان تمیز کر سکو گے، فرق کر سکو گے. یہ ایک کام، یجعل لکم فرقانا، تمہارے لیے قوت تمیز قرار دے گا. دوسرا کا کیا کام کرے گا پروردگار؟ ویکفر عنکم سیئاتکم، تمہاری برائیاں تم سے دور کر دے گا. ویغفر لکم، اور تمہارے گناہوں سے کی مغفرت فرمائے گا.
اور چوتھا فقرہ ہے واللہ ذو الفضل العظیم, اور پروردگار عظیم فضل اور عظیم بخشش والا ہے. میں نے عرض کیا تھا کہ یہ آیت بے حد جامع آیت ہے, خاص طور سے ان کے لیے جو آخرت ساز فکر رکھتے ہیں. اگر ہمیں انجام بخیری کی فکر ہے, عاقبت بخیری کی فکر ہے, اگر ہم انجام بخیر چاہتے ہیں, اگر ہمیں اپنی آخرت کی فکر ہے, تو یہ آیت مکمل رہنمائی رکھتی ہے. اور اگر ذہن عالی میں میرے وہ پرانے جملے جو مسلسل آپ کے سامنے عرض کرتا رہتا ہوں وہ جملے ہوں جس میں میں نے گزارش کی تھی کہ قرآن مجید کے بارے میں اگر یہ سوال کیا جائے کہ قرآن مجید کا بحیثیت مجموعی یہ سوال کیا جائے کہ یہ اگر ایک کتاب ہے تو اس کتاب کا موضوع کیا ہے, ایک لفظ میں جواب یہ ہے کہ توحید ہے. لیکن یہ توحید جو جواب ہے یہ نظری اعتبار سے, فلسفیانہ اعتبار سے, نظری تھیوریٹیکل. اگر یہ سوال کیا جائے کہ قرآن مجید کا عملی پیغام کیا ہے, تو ظاہر ہے نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, خمس, جہاد, امر بالمعروف, نہی عن المنکر اور عبادات سے لے کر اور معاملات تک نہ جانے کتنے احکام ہیں, سب عملی احکام ہیں. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ان تمام عملی احکام کو سمیٹ کر ایک لفظ میں جواب دیں اگر آپ کہ قرآن مجید کا عملی پیغام کیا ہے, تو جواب ہے تقویٰ. یہ سب کچھ تقویٰ میں سمٹ کے آ جاتا ہے, نماز سے لے کر, روزے سے لے کر, حج, زکوٰۃ, خمس, جہاد, جتنے بھی احکام ہیں عبادات سے لے کر معاملات تک, یہ سب احکام سمٹ کے آ جاتے ہیں تقویٰ میں. یعنی تھیوریٹیکلی نظریاتی اعتبار سے قرآن مجید کا موضوع توحید ہے, عملی اعتبار سے قرآن مجید کا پیغام تقویٰ ہے. اور تیسری بات بھی میں نے عرض کی تھی کہ کوئی نظریہ بغیر نظام کے قائم نہیں ہوتا, اور کوئی نظام عمل بھی بغیر نظام کے برقرار نہیں ہوتا. اگر ایک لفظ میں جواب مانگا جائے کہ قرآن مجید کا نظام عمل کیا ہے, تو وہ بھی ایک لفظ میں جواب موجود ہے, اور وہ ہے ولایت. قرآن مجید کا نظری اساس, نظری بنیاد, قرآن مجید کا نظریہ, قرآن مجید کا موضوع توحید, قرآن مجید کا نظام ولایت, قرآن مجید کا عملی پیغام تقویٰ. اگر یہ چیزیں ذہن عالی میں ہوں تو پھر یہ بات کہ پروردگار اس آیت میں فرما رہا ہے کہ ایمان, یعنی دنیا دھوکے کا سودا ہے, دو چیزیں نہ ہو, غرور نہ ہو, کبر نہ ہو, تکبر نہ ہو. اور یہی تمثیل ہے طور اور موسیٰ کی حکایت میں. آپ یہ بتائیں کہ حق سبحانہ وتعالیٰ کی تجلی, اللہ کی تجلی جو اس کا کلام ہے, خود قرآن کہتا ہے کہ اگر یہ کلام سورہ حشر اٹھا کے دیکھیے, لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضرب.
تین شبوں سے ذکر ہو رہا ہے برابر علم نور مجرد ہے نور خالص نور مجرد نور محض نور مادی نہیں ہے اس نور سے علم پیدا نہیں ہوتا اس نور سے جو علم ہے یہ نور پیدا ہوتا ہے واضح ہے نا یہ جو نور آپ اسے نور سمجھتے ہیں اسے ہم کہتے ہیں نور مادی یہ مادی نور ہے اس سے علم نہیں پیدا ہوتا وہ علم جو خود نور غیر مادی ہے اس سے یہ نور پیدا ہوتا ہے تو علم جو خود نور بسیط نور محض نور بہت نور خالص نور مجرد نور غیر مرئی ہے وہ ہو وہ جوہر ہو قوت ہو اور دوسرے کمالات ہو انسان کے اندر اور پھر بھی وہ تواضع اور انکسار اور خاکساری سے پیش آئے یہ ہے کمال اس کمال کا نمونہ ڈھونڈے سے دنیا کو نہیں ملتا آپ خوش قسمت ہیں کہ امت ابو تراب میں ہیں خوش قسمت ہیں آپ خوش قسمت ہیں جس قدر ناز کیجئے کم ہے آپ امت ابو تراب میں ابو تراب کیا لقب ہے کیا وصف ہے حضرت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کیا اوصاف کمالات دوست اور دشمن سب جن اوصاف و کمالات کے قائل ہیں اور پھر آپ کے القاب و آداب و اسماء کتنے نام ہیں علی کے آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت خاتم تک کوئی نبی ایسا نہیں ہے جس کے صحیفے میں علی کے نام موجود نہ ہو دنیا کی کوئی زبان ایسی نہیں ہے جس میں علی کا نام موجود نہ ہو اور علی کے القاب موجود نہ ہو اگر صرف علی علیہ السلام کے ناموں کو بیان کیا جائے اور تشریح کی جائے تو ایک ضخیم کتاب وجود میں آ جائے علی ولی کس کا ہے علی خلیفہ کس کا ہے علی مظہر کس کا ہے وہ جس کے نام آپ شب قدر میں دعائیں جوشن کبیر میں پڑھتے ہیں 1001 نام اور یہ بھی کل نام تھوڑی ہیں پروردگار کے کیا دعائے جوشن کبیر میں جتنے نام ہیں اس کے علاوہ کوئی نام نہیں ہے اللہ کا اللہ کے اتنے نام ہیں کہ قابل شمار نہیں ہیں گن نہیں سکتے آپ قابل احصاء نہیں ہیں وہ پروردگار جس کے اتنے نام ہیں اس کا مظہر ہے علی علی کے بھی نام بہت ہیں حضرت علی کے نام آپ گن نہیں سکتے کتنے ہیں آپ کو کیا معلوم کہ جن حضرت علی کو کس نام سے پکارتے ہیں آپ کو کیا معلوم کہ فرشتے حضرت علی کو کس نام سے پکارتے ہیں آپ کو کیا معلوم کہ ملائکہ ارض حضرت علی کو کس نام سے پکارتے ہیں آپ کو کیا معلوم کہ ملائکہ سماوات حضرت علی کو کس نام سے پکارتے ہیں آپ کو جب مشکل درپیش ہوتی ہے تو آپ کہتے ہیں یا علی فرشتوں کو جب مشکل درپیش ہوتی ہے بس یہ وہ مقام ہے جو لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتا یہ وہ مقام ہے جو لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتا مگر یہ ہے فرشتوں کو بھی مشکل درپیش ہوتی ہے اور اس مشکل کے بھی یہ بھی مشکل کشا علی کی ذات ہے یہ کوئی غلو نہیں ہے یہ کوئی غلو نہیں ہے کوئی غلو نہیں ہے یہ حقائق ہیں فرشتوں کو مشکل درپیش ہوتی ہے جنوں کو مشکل درپیش ہوتی ہے کائنات کی ہر مخلوق علی کا کوئی نہ کوئی نام ورد جاں کیے ہوئے ہیں
हर मखलूक इन कमालात का मालिक अली। हम तो वाकई फजाइल हजरत अली के नहीं पढ़ते वरना आप काफिर हो जाएं। हजरत अली के फजाइल नामुमकिन है के बयान हो और मैं तौहीद का मकाम बहुत बुलंद है। हक सुभानहु व तआला वो खालिक है, अली मखलूक हैं, वो राजिक है, अली मरजूक हैं। अली को भी जो रिस्क देता है वो राजिक, वो है जिसको हमें सजदा करने का हुक्म दिया गया है, वो खालिक जिसने नूर अली खल्क किया, नूर मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह अल्लाह, अल्लाह के बाद दूसरा रुतबा मुस्तफा मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुहम्मद वो हकीकत जिसकी जबान चूस ले कोई तो अली बन जाए। मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। सलावत पढ़ते हुए जरा आगे तशरीफ ले आइए। और बलंदर सलावत पढ़ें, बुलंद आवाज से सलावत पढ़ें। आगे तशरीफ। और आगे तशरीफ। सलावत। एक बुलंद सलावत पढ़ें मोहम्मद। तो वो हक है जिसकी ज़ात नाम मुतनाही है, उसके सिफात नाम मुतनाही। ना हम ज़ात हक को समझ सकते हैं, ना सिफात हक तक हमारी रसाई है, ना अफ़ाल हक को समझ सकते हैं, ना अस्माए हक को समझ सकते हैं। वो ज़ात हक, उसने अपनी ज़ात को समझाने के लिए ऐसे मखलूक खल्क फरमाए जिनमें नूर अव्वल मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बाज़ मुहद्दिसीन को तामुल है लेकिन हमें कोई तामुल नहीं है। हमारे यहाँ अहले बैत के सिलसिले से ये रिवायत पहुँची है, ये हदीस है, सही है, दुरुस्त है, हमें कोई शक और शुबा नहीं है कि हुजूर ने एक से ज़ायद मकामात पे फरमाया। जब लोगों ने पूछा, हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी और दूसरे अस्हाब ने पूछा कि या रसूल अल्लाह सबसे पहले अल्लाह ने क्या खल्क फरमाया, तो हज़रत ने फरमाया अव्वलु मा खलक अल्लाह नूरी, सबसे पहले अल्लाह ने मेरा नूर खल्क फरमाया। या दूसरी जगह पे, दूसरे मौके पे फरमाया कि अव्वल मा खलक अल्लाह नूर नबीयक, ए जाबिर तेरे नबी का नूर सबसे पहले अल्लाह ने खल्क किया। ये ताबीर में इसमें मोहब्बत है, देखिए ना, जाबिर का एजाज है तेरे नबी का नूर सबसे पहले खल्क हुआ। यानी हम कहें कि मेरे नबी का नूर सबसे पहले खल्क हुआ था, हम सब मिल के कहें हमारे नबी का नूर सबसे पहले खल्क हुआ था, ये हकीकत है। दूसरे मकाम पे हजरत ने फरमाया है कि हम और हमारे अहले बैत, हम अली फातिमा हसन हुसैन, ये अल्लाह के पहले मखलूकात हैं। ये सब हकायक हैं, सच्चाइयाँ हैं। ये बेचारे साइंटिस्ट हजरात जो
कॉस्मोलॉजी पे काम करते हैं और फर्स्ट 3 मिनट्स और फर्स्ट 6 मिनट्स और इस तरह की किताबें लिखते हैं, ये नूरे मादी में सफर कर रहे हैं, ये कायनात मादी को देख रहे हैं, ये नूर बहत और नूर खालिस और नूर मुजर्रद और नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक इनकी रसाई नहीं है, इनकी रसाई नहीं है। ये एक अलग मैदान है, इस मैदान में भी मेहनत करने की ज़रूरत है। बहरहाल ये अनवार मुक़दस मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके आगोश में पलने वाले अली, कितने कमालात थे अली में, मर्तबा इल्मी हज़रत का अपनी जगह, शजाअत और क़ुव्वत अपनी जगह, सखावत अपनी जगह। मैंने इससे पहले किसी मजलिस में अर्ज़ किया था यहाँ कि हम आप क्या तौसीफ़ करेंगे हज़रत अली की, जब ख़ुद रसूल ने एक मेयार मुकर्रर फरमाया। रसूल की हदीस है ये कि मन अरादा अन यंज़ुरा इला आदम फ़ी इल्मिही وإلى نوح في فهمه وإلى إبراهيم في علمه وإلى يحيى بن زكريا في زهده وإلى موسى في بطشه فلينظر إلى علي بن أبي طالب ये किसी शायर का कलाम नहीं है, रसूल फरमा रहे हैं जिसका दिल चाहे, जो ये चाहे, जो ये इरादा रखता हो, जो ये आरजू रखता हो, ये ख्वाहिश रखता हो कि आदम को उनके इल्म के आईने में देखे, नूह को उनकी फिरासत के आईने में देखे, हिल्म इब्राहिम को उनके हिल्म और उनकी बुर्दबारी और बुजुर्गवारी के आईने में देखे, यहया इब्ने ज़करिया को उनके ज़ुहद के आईने में देखे, मूसा को उनके जलाल के आईने में देखे, वो एक अली को देख ले। तवज्जो है, ये कमालात अली में है, इल्म अली, ज़ुहद अली, जलाल अली, जमाल अली। ज़ाहिरी वाक़यात जो छोटे छोटे हैं वो इनके इन औसाफ़ को बयान करने के लिए और अवामुन नास के ज़हन से करीब लाने के लिए हैं कि मसलन किसी ने पूछा कि हज़रत अली की शजाअत के बारे में तुम क्या जानते हो, ये मुकालमे तारीख में मौजूद हैं और अरबी अदब की किताबों में मौजूद हैं, तो जवाब देने वाले ने जवाब दिया कि अली की शुजाअत और क़ुव्वत हमसे पूछते हो, बस ये है कि कभी वो मैदान में घोड़े पे सवार होके जाते ही नहीं थे, हमेशा पैदल जाते थे, हमेशा अपने कदमों पे जाते, आने वाला कोई भी हो हमेशा अपने कदमों पे जाते थे। कहा क्यों? कहा खुद अली से पूछा गया कि बताइए आप घोड़ा क्यों नहीं इस्तेमाल करते। का घोड़ा इस्तेमाल किस लिए करूं? आम तौर पर जंग के मैदान में घोड़ा इस्तेमाल करने के 2 फायदे हैं, या दुश्मन से भागने के लिए घोड़ा इस्तेमाल किया जाए, या भागते दुश्मन का पीछा करने के लिए। अली ना भागते का पीछा करता है ना खुद भागता है। ये दुश्मन की गवाही, ये दुश्मनों की गवाही है कि अली जब भी मैदान में जाते थे तो हमेशा अपने कदमों पे, और जबकि हाथ में आलम भी होता था। जरा आप सोचिए, एक हाथ में आलम परचम संभालना है कि परचम गिरने ना पाए, और एक हाथ में तलवार है, और घोड़े पे नहीं प्यादा जाते हैं,
हमेशा प्यादा गए, जितनी जंगें लड़ी प्यादा, अक्सर यानी 99, अगर आप 100 में 99 मौके प्यादा गए। पूछने वाले ने पूछा क्यों जाते हैं आप, घोड़ा क्यों नहीं इस्तेमाल करते? क्या घोड़े का इस्तेमाल क्या है मुझे? तेज रफ्तार घोड़े इस्तेमाल करते हैं वो जो भागते दुश्मन का पीछा करें या दुश्मन से खुद भागे। ना मैं भागते हुए का पीछा करता हूं और ना मैं भागता हूं। और इसके तारीखी वाकयात, अब देखिए बात पे बात याद आ जाती है, मैं क्या करूं। जंग खंदक, अजीब व गरीब जंग है। जंग खंदक में, और ये एक बात और, जैसे ये आपने सुनी कि हजरत अली अलैहिस्सलाम ने कभी घोड़ा इस्तेमाल नहीं किया जंग में, या उमूमन इस्तेमाल नहीं किया, और जब किया है तो घोड़ा भी इस शान से इस्तेमाल किया कि परवरदिगार ने अली के दुलदुल का भी कसीदा नाजिल किया। कुरान मजीद में सूरह वल आदियात पढ़ लीजिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वल आदियात ضبحًا فالموريات قدحًا فالمغيرات صبحًا فأثرن به نقعًا فوسطن به جمعًا। ये किसके कसीदे का, किसके घोड़े का बयान है? रिवायतें मौजूद हैं, बल्कि फखरुद्दीन राजी ने अपनी तफसीर कबीर में भी इशारा किया इस रिवायत की तरफ कि यह और किसी का घोड़ा नहीं था। एक मुहिम ऐसी थी, सुन लीजिए, एक मुहिम ऐसी थी कि कुछ शोरिश हो रही थी हुजूर के खिलाफ, रसूल के खिलाफ एक दो बार शोरिश थोड़ी हुई है, साजिशें शोरिशें, हुजूर को कत्ल करने की साजिशें यहूदियों की तरफ से हुई, मुशरिकीन की तरफ से हुई, और फिर बाद में परवानों की तरफ से हुई। परवानों की तरफ से कोशिश हुई को शमा को कत्ल कर दिया जाए। बार बार कोशिश हुई, तो बहरहाल एक साजिश थी, एक शोरिश थी, हजरत को मालूम हुआ, आपने एक साहब को भेजा, फौज दी, छोटी सी फौज, वो गए और जैसे गए थे वैसे ही वापस आए। अब तारीख का बयान है, मैं खुलासा अपनी जबान में पेश कर रहा। फिर एक साहब को भेजा, वो भी जैसे गए वैसे ही वापस आ गए। उसके बाद अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम, जनाब अमीर ने इस जंग में घोड़े इस्तेमाल किए हैं, खुद और आपके जितने साथी थे सब घोड़े पे गए और शब भर में रास्ता तय किया, और सहर के वक्त दुश्मन के ऊपर हमलावर हुए, और दुश्मन के कल्ब लश्कर में पहुंच गए और फतहयाब वापस हुए। फासला था, लेकिन उधर अली जंग कर रहे थे और इधर जब मस्जिद नबवी में खुद रसूल नमाज सुबह के लिए आए तो जिब्राइल सूरा लेकर आए, नया सूरा, सूरह वल आदियात। आपने उसी नमाज में ये सूरा पढ़ा, जवाना ने आज कोशिश कीजिएगा ये सूरा याद हो जाए, मुश्किल नहीं है, और इस सुरूर के साथ नमाज सुबह में पढ़ा कीजिए। लेकिन नमाज सुबह की पहली रकात में किसी दिन सूरह फातिहा के बाद सूरह वल आदियात पढ़िए, किसी दिन सूरह फातिहा के बाद सूरह फजर पढ़िए, सूरह फजर सूरह हुसैन इब्न अली है, और सूरह वल आदियात सूरह अली इब्न अबी तालिब है।
जिसे मैं कहता हूँ कि सूरह वल आदियात अली का रज़मिया कसीदा है। सूरह वल आदियात मौला अली का रज़मिया कसीदा है। आप पढ़ेंगे दुनिया के जो बड़े बड़े एपिक लिखे गए हैं ना, बड़े बड़े रज़मिये, इसमें बहादुरों का तो बयान है ही है, उन बहादुरों का, उन जंगजुओं के घोड़ों का भी बयान है, वो चाहे वेस्ट में लिखी गई हो एपिक्स या ईस्ट में, उसमें घोड़ों के भी तौसीफ है। आप देखेंगे ये परवरदिगार आलम ने कुछ घोड़ों की तौसीफ की है, और घोड़ों की तौसीफ ऐसी की है कि घोड़ों की टापों से निकलने वाली चिंगारियों तक की कसम खाई है। क्या लुत्फ अजमत है, क्या लुत्फ अजमत है। घोड़े की टापें जब पत्थरों पे पड़ती हैं तो चिंगारियां उड़ती हैं, उन चिंगारियों की कसम खाई गई है। तवज्जो है। तो जब अली घोड़ा इस्तेमाल न करें तो शान और होती है, और जब घोड़ा इस्तेमाल कर लें तो शान ये हो। अली की शजाअत देखना हो तो वहां देखो, और अली जब घोड़ा इस्तेमाल कर ले तो घोड़े की इज्जत इतनी बढ़ जाती है कि खुदा कसम खाता है। तवज्जो है। जो शय इनसे निस्बत पा जाए वो अजीम हो जाती है, ये कितने अजीम होंगे। जो शय इनसे निस्बत पा जाए, जो शय इनसे मंसूब हो जाए वो अजीम हो जाती है। बहरहाल इसी तरह हुजूर की, हजरत अमीर की बहादुरी और शुजात और कुव्वत की एक मिसाल और है। जंगों की बात अभी नहीं कर रहा, अभी तो आपके खसूसियात। एक खसूसियत क्या मैंने बयान की कि घोड़ा उमूमन इस्तेमाल नहीं करते थे। एक खसूसियत यह कि आपकी जिरह जो थी सिर्फ सीने का हिस्सा था, पीठ पे जिरह थी ही नहीं। स्पेशल जिरह बनी थी, उसमें पुश्त नहीं थी, सिर्फ सामने का हिस्सा था। लोगों ने खुद कहा कि अली की जिरह में पुश्त नहीं है, इसलिए कि अली कभी मैदान में पुश्त दिखाते ही नहीं है। पूछा गया अमीरुल मोमिनीन से कि हजरत आका आपकी जिरह में पुश्त नहीं है, कहा खुदा वो दिन ना दिखाए उस दिन के लिए मुझे जिंदा ना रखे कि जब मेरे दुश्मन को पुश्त की तरफ से वार करने का मौका मिल जाए। क्या शजाअत है, क्या शजाअत है। ऐसे अली के सामने रुस्तम का जिक्र किया जाए, रुस्तम और सोहराब ये सब कोई काबिले जिक्र चीजें, वो भी अफसानवी किरदार। अली हकीकत है, अली के मुकाबले में जो कुछ है सब मजाज और अफसाना है। अली हकीकत का दमकता हुआ आफताब है, अली हकीकत का चमकता हुआ सूरज है। अली की शजाअत, ये अली की शजाअत के कुछ नमूने, कुछ अंदाज। घोड़ा नहीं इस्तेमाल करते, जिरह इस्तेमाल करते हैं तो आधी, तलवार इस्तेमाल करते हैं तो दो शाखा। तवज्जो है, हर चीज निराली है। ये शजाअत का बयान है। और इल्म अली, अल्लाहु अकबर, इल्म अली की तमसील मुमकिन नहीं है। कहां कहां अली ने लोगों के इल्म के इजहार के मकामात मखसूस होते हैं। बड़े से बड़ा प्रोफेसर हो, क्लासरूम में इत्मीनान से माहौल होगा तो पढ़ाएगा, और जरा सा घबराया हुआ होगा, परेशानी होगी तो क्लासरूम में होने के बावजूद नहीं पढ़ा सकेगा। कहेगा भाई मेरा जहन मशगूल है, मैं इस वक्त लेक्चर नहीं दे सकता। अली इब्न अबी तालिब वो आलिम शुजा और वो शुजा आलिम है कि जो मैदान जंग को भी मदरसे से बदल देता है। मैदान जंग में जाते हैं और जो दुश्मन आया हुआ है कत्ल करने के लिए और मुकाबला करने के लिए, उस दुश्मन को दर्स देना शुरू कर देते हैं। ये है अली। तौहीद का दर्स वहां देते हैं,
वही का दर्स वहां देते हैं, अखलाक का दर्स वहां देते हैं, शुजात का दर्स वहां देते हैं। हर मैदान में जहां अली गए हैं, अली ने फौरन हमला नहीं किया है, पहले मौइज़ा किया है, नसीहत की है, और उसके बाद फिर आपने दुश्मन के वार को रद्द किया है। जितनी जंगें, और उसकी बहुत सी मिसालें दी जा सकती हैं, चाहे वो जंगे खैबर हो या खंदक हो, लेकिन बहरहाल मैं मिसाल दे रहा था कि जंगे खंदक का ये वाकया है कि जब आमिर इब्न अब्दवद खंदक को एक जगह से तंग देखकर पार आ गया इस पार। अब ये मुझे नहीं मालूम, तारीख ने नहीं लिखा कि खंदक वहां किसने कम छोड़ी थी, किसी ने तो वहां कम छोड़ दी होगी। उसने वो खंदक पार की, इस तरफ आया, गुस्ताखी की, रसूल की शान में गुस्ताखी, इस्लाम की शान में गुस्ताखी। बाद मौरखीन ने तो लिखा है कि उसने अपना नेजा खैमे पैगंबर में पेवस्त कर दिया और ललकारा कि भई तुम्हारा तो अकीदा है कि मरोगे लड़ते हुए तो जन्नत में जाओगे, और अगर हमें मारोगे तो हम जहन्नम में जाएंगे, तो कहाँ है तुम्हारी जन्नत और जहन्नम की बातें, कहाँ है तुम्हारा यकीन, कहाँ है तुम्हारा एतिकाद, क्यों नहीं हमारे मुकाबले पे आते? मोहम्मद कोई नहीं है तुम्हारे यहाँ? इस गुस्ताखी के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो कुछ गुस्ताखी वो कर सकता था उसने किया, और हज़रत अली अलैहिस्सलाम, सब रिवायतें आपके जहनों में हैं कि तीन मरतबा उठे, तीन मरतबा हज़रत पैगंबर ने बिठाया, और बिल आखिर जब कोई और नहीं उठा, वही कल का जुमला कि मजबूरन फिर हज़रत अली ही को भेजा। हज़रत अली तशरीफ़ लाए तो जब आमिर इब्न अब्दवद आया था तो इसके साथ कुछ और लोग भी आ गए थे, दो तीन लोग और आ गए थे। हज़रत अली ने आमिर इब्न अब्दवद को जब कत्ल कर दिया तो वो बाकी लोग जो आमिर के साथ आ गए थे उन्होंने भागना शुरू किया। अब वो लोग जिनके सरों पे तायर बैठे थे उनमें से एक साहब ने उन भागते हुओं का पीछा किया, तारीख अर्ज कर रहा हूं। वो जो भाग रहा था उसका पीछे आने वाले ने भी रफ्तार तेज की, अब वो ठहर गया। तारीख है, तारीख में एक हर्फ अपनी तरफ से नहीं अर्ज करो। अब वो ठहर गया, उसे यकीन आ गया कि ये अली नहीं हो सकते, इसलिए कि अली कभी किसी भागते हुए का पीछा नहीं करते। ये आज थोड़ी फजाइल है जो हम पढ़ रहे हैं, ये अली की जिंदगी में अली के मुतालिक मशहूर औसाफ थे, पूरी दुनिया जानती थी कि अली किसी भागते हुए का पीछा नहीं करते। ठहर गया वहीं, पलटा। तारीख है, ये तारीख है, तबरी देख लीजिए उठाकर। उसने एक मरतबा नैजा लिया और इनकी तरफ रुख किया, जैसे ही उसने नैजे का वार करना चाहा, अब तक वो भाग रहा था अब ये भागते नजर आए और उसकी जद पे थे, तो उसने एक जुमला कहा है, कहा मैं नैजा नहीं मारता, तुम्हें जिंदा छोड़ रहा हूं, मेरा ये एहसान याद रखना। अल्लाह अकबर, क्या क्या आर और क्या क्या दाग तारीख के दामन पर हैं, क्या क्या आर हैं तारीख के दामन पे। कहा याद रखना, मैं तुम्हें जिंदा छोड़ रहा हूं, और उसके बाद वो पलट गया। ये अली की शान ये है कि अली कभी किसी का पीछा नहीं करते, ये शजाअत अली और इल्म अली। अभी मैं अर्ज कर रहा था कि चाहे मैदान हो और चाहे मस्जिद, इल्म का सरचश्मा हमेशा जारी रहता है। आने वालों को नसीहत करते हैं, जो जंग करने के लिए आए उसे पहले मौइज़ा करते हैं, नसीहत करते हैं, और वो तो एक मामूली सी बात है जो बहुत मशहूर है, वो भी तो इल्म ही से मुतालिक है। परसों की मजलिस में गालिबन मैं अर्ज कर रहा था कि इल्म इमाम,
जब इमाम किसी पर तवज्जो करे खास तौर से और उसके बारे में जानना चाहे तो हक सुबहानहु व तआला हर चीज का इल्म उसे अता कर देता है, बशर्ते के इमाम जानना चाहे। मताशाऊ आलिम, जब वो चाहते हैं उन्हें इल्म हासिल हो जाता है। अगर वो जानना चाहें तो अली जब मैदान जंग में जाते थे तो खसूसियत के साथ कुव्वत ही का सर चश्मा नहीं, इल्म का सर चश्मा भी खुल जाता था। इसीलिए तो अली फरमाते थे कि मैं कभी किसी ऐसे शख्स को नहीं मारता हूं जिसकी नस्ल में भी कोई मोमिन पैदा होने वाला हो। अल्लाह, क्या लुत्फ है मोमिनीन पर, क्या लुत्फ है, क्या राफत है, क्या रहमत है, क्या करम है, क्या एहसान है, क्या इम्तिनान है, क्या फैजान है ईमान और अहले ईमान पर। बस दामन वक्त में गुंजाइश नहीं है, न फजाइल पढ़ने का मौका मिलता है, न मसाइब का हक अदा हो पाता है। ये अली हैं जिनमें तमाम औसाफ व कमालात मौजूद है और एक से एक आपके नाम और एक से एक आपके अलकाब और औसाफ, लेकिन आपको अपने तमाम नामों में और तमाम अलकाब में सबसे ज्यादा पसंद जो लकब था वो अबू तुराब था, मिट्टी का बाप, मिट्टी का बाप। और वो भी शान क्या थी, जो सही तरीन रिवायत है, जो हकीकी और असली रिवायत है, वो ये है कि किसी जंग से वापस आए और वो और हजरत अम्मार यासिर मदीने में एक खजूर के बाग में खजूर के नीचे आराम फरमाने के लिए जमीन पे लेट गए, जमीन पे लेट गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उधर तशरीफ लाए, देखा अम्मार लेटे हुए हैं और अली लेटे हुए हैं, और इस तरह लेटे हैं कि अली इब्ने अबी तालिब के जिस्म मुबारक से रेदा हट गई है और मिट्टी लग गई है, खाक लग गई है जिस्म पे। बैठे, प्यार से मिट्टी साफ करना शुरू की और आवाज दी, कुम या अबा तुराब, कुम या अबा तुराब, ए मिट्टी के बाप उठ। ये प्यार से मोहब्बत से इस तरह से कहा कि हजरत अली फरमाते हैं कि मेरे लिए सबसे ज्यादा पसंदीदा कुनियत और लकब अबू तुराब है। यह है अली की खाकसारी। अली को मिट्टी से बहुत मोहब्बत थी, बस जितना दिल चाहे रो लिया। आज शबीह ताबूत अमीरुल मोमिनीन बरामद होगा। अली को मिट्टी से बड़ी मोहब्बत थी। चनांचे रिवायत है, जब आपको जरूरत लगी है तो आप मुट्ठी मुट्ठी खाक उठाते थे और जख्म में भरते चले जाते, और इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन रिज़ान बिक़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रिह की कैफियत आपकी कैफियत थी। तड़प रहे हैं मस्जिद में, हसन आते हैं, मुकर्रर अर्ज कर चुका, रोज इशारा करता हूँ इन मसाइब की तरफ, बेटा आता है और फरमाते हैं बेटा पहले नमाज मुकम्मल करा दो। खुदा की कसम ये जुमला मैं कह चुका हूँ और हर साल कहता हूँ, लेकिन ये मेरे दिल पर एक अजीब कैफियत होती है। आका हसन की अजब आजमाइश थी, अजब इम्तिहान था इमाम हसन का, कि बाप शिगाफ्ता सर के साथ तड़प रहा है और बेटा खड़ा होकर नमाज पढ़ा रहा है। क्या शान थी उस नमाज की, क्या शान थी उस नमाज की। नमाज तमाम हुई तो उसी सज्जादे में अली को लिया और मस्जिद से लेकर बैतुश शरफ की तरफ चले,
परवरदिगार आप सबको ज़ियारत नजफ नसीब फरमाए, ज़ियारत कूफा नसीब फरमाए। आज भी मस्जिद कूफा मौजूद है और हज़रत अली का घर मौजूद है, फासला ज़्यादा नहीं है। मस्जिद से घर की तरफ चले तो बराबर आप सुनते आए हैं हमारे बुजुर्ग खुतबा बयान करते आए हैं कि कुछ दूर तक तो पूरा मजमा साथ में रहा, उसके बाद अली ने कहा बेटा हसन ये लोगों से कहो कि इस वक्त अपने घरों को चले जाएं। इसलिए कि ज़ैनब बिलक बिलक के रो रही होगी, उम्मे कुलसूम तड़प तड़प के गिरिया कर रही होगी, बेटा ये नामहरमों के कानों में है, बेटियों की आवाजें जाएंगी, इन्हें वापस कर दो। इमाम हसन ने लोगों को वापस किया, लोग रोते पीटते वहीं ठहर गए, वापस मस्जिद में आ गए, कोई अपने घर चला गया। इमाम हसन ने कहा बाद में आके इयादत कर लीजिएगा, बाद में मिजाज पुरसी कर लीजिएगा, इस वक्त नहीं, आका कह रहे वापस जाए। ये अली फरमा तो रहे हैं मगर इन अली को मालूम है कि यही वो कूफा है जहां एक दिन ज़ैनब उम्मे कुलसूम रसन बस्ता लाई जाएंगी, सर पे रिदा नहीं होगी, बाजुओं में रसन होगी, सैयद सज्जाद के हाथों में हथकड़ी होगी, मजमा आम होगा, ज़ैनब खुतबा दे रही होगी। अजरकुम अलल्लाह, अजरकुम अलल्लाह, अजरकुम अलल्लाह। आका को घर पे लाया गया, आका ने वसीयतें फरमाई। अब ये मंजर भी आप लोगों की आंखों में होगा, उस वक्त क्या कैफियत थी। जनाब उम्मुल बनीन तशरीफ फरमाए और बीबियां तशरीफ फरमाए, पहले अपने घर के सब लोगों को जमा किया, इमाम हसन के सुपुर्द किया सबको। इमाम हसन से कुछ खास वसीयतें फरमाई, कुछ खास वसीयतें इमाम हुसैन से फरमाई। तमाम बच्चों का हाथ हसन के हाथ में दिया। एक बेटा और था जो उम्मुल बनीन के पास बैठा हुआ था, ये उम्मुल बनीन का बड़ा बेटा अब्बास। अब्बास का हाथ हसन के हाथ में नहीं दिया। जब जरा खामोश हुए देखा उम्मुल बनीन की आंखों में आंसू हैं। उम्मुल बनीन मगमूम होने की क्या बात है, सब्र करो। कहा नहीं, ये सब्र का मकाम नहीं है, एक तो आपकी कैफियत देख रही हूं और फिर एक सदमा ये है मेरे बेटे का हाथ आपने हसन के हाथ में नहीं। उम्मुल बनीन ये बेटा मैंने खास दुआ करके अल्लाह से हासिल किया है, अल्लाह से खास दुआ करके ये बेटा मांगा है, मगर ये बेटा हसन के लिए नहीं हुसैन के लिए मांगा। अब्बास का हाथ हुसैन के हाथ में दिया, हुसैन से खास वसीयतें फरमाई और क्या अर्ज करूं, अब्बास से खास वसीयतें फरमाई, ज़ैनब से खास वसीयतें फरमाई। ये वसीयतें बस सिर्फ मैदान करबला में आके सामने आई हैं। जब अब्बास रुखसत होने के लिए खैमागाह में आए, बीबियों ने अब्बास को रुखसत किया तो एक मरतबा जनाब ज़ैनब आगे बढ़ी, कहा भाई अब्बास मुझे अपने शाने पे बोसा देने दो। आखिरी वक्त बाबा ने वसीयत की थी अब ये तुम्हारे शाने कलम होंगे, और अब मुझे यकीन आ गया जब बाबा ने कहा था बेटी जब एसारत का इम्तिहान सामने आए तो सब्र करना। मैं सोचती रहती थी जिसके पास अब्बास जैसा भाई मौजूद हो वो बहन कभी असीर नहीं हो सकती, मगर आज यकीन आ गया भैया खुदा हाफिज अब मुझे असीर होना है। ज़ैनब ने अब्बास के बाजू पे बोसा दिया, अब्बास ने ज़ैनब के बाजू पे बोसा। अजरकुम अलल्लाह। बस आखिरी जुमला अर्ज कर रहा हूं, अली ने और क्या वसीयतें की थी,
आखिरी वसीयत उस वक्त सामने आई जब हुसैन रुखसत हो रहे थे। एक मरतबा जनाब ज़ैनब ने कहा, भैया मुझे अपने गले पर और सीने पे बोसा देने दो, ये अमानत है, दो बुजुर्गों की अमानत है। जाते जाते मेरी माँ फातिमे ज़हरा ने और बाबा अली मुर्तजा ने कहा था, जब हुसैन कर्बला में रुखसत हो हमारी तरफ से हुसैन के सीने पर हुसैन के गले पे बोसा देना। हुसैन अलविदा, या अली अलविदा, या अमीर अल मोमिनीन अलविदा।